ओखला वर्ल्ड सेंचुरी है सामने, देखिए यहाँ पे कैसे जा रहा है वैसे। अभी का मौसम बड़ा अच्छा हुआ था, फिर धूप निकल आई, देखो सामने। थोड़ी सी राहत दी थी भगवान ने, फिर पता नहीं क्या हो गया। ओखला वर्ल्ड सेंचुरी मेट्रो स्टेशन दिल्ली, यहाँ से नोएडा स्टार्ट होता है और यहाँ से उधर यमुना जी है और इधर एक यहाँ पे यानी दिल्ली की दिल्ली खत्म हो जाती है और उधर से यूपी स्टार्ट होती है वहाँ से।